झमाझम बारिश के बीच सकरा के केशवपुर में रावण दहन का कार्यक्रम पूरा हुआ। सकरा से प्रवीण कुमार की रिपोर्ट। मुजफ्फरपुर जिले के सकरा प्रखंड के केशवपुर गांधी मैदान में इस साल पहली बार रावण पुतला दहन का कार्यक्रम किया गया, जिसमें भारी संख्या में लोगों की भीड़ मौजूद रही। वही सुरक्षा व्यवस्था को लेकर जिला प्रशासन से लेकर स्थानीय लोगों ने अपनी जिम्मेदारी निभाई। वही वहां के ग्रामीणों ने बताया, यहां पहली बार रावण दहन का कार्यक्रम किया गया है, जिसमें यहां के जनप्रतिनिधि व कमेटी के लोगों ने काफी सहयोग किया। अनुमान लगाया जाता है कि इस रावण दहन में लगभग 40,000 लोगों की मौजूदगी रही होगी। मौके पर मौजूद रहे सकरा थाना प्रभारी सरपंच कैलाश कुमार, फौजी प्रमुख नूर आलम, उप प्रमुख मदन प्रसाद व सभी जनप्रतिनिधिगण मौजूद रहे। गाड़ी लगाए हुए हैं नाली बाजार में। निवेदन है कि आप गाड़ी को बाहर निकाल दें ताकि भक्तजनों को अंदर आने में दिक्कत नहीं हो। अगर मेरी आवाज आपके कान तक पहुंच रही है तो गाड़ी को बाहर प्रवीण कुमार केशवपुर गांधी मैदान में आप देख सकते हैं रावण का दहन हो गया है। जिस तरह सभी ग्रामीण लोग यहाँ पहुंचे हुए हैं, देखिए रावण दहन का कार्यक्रम पूर्ण रूप से सफल हो गया है। सभी ग्रामीण लोग यहाँ देख सकते हैं किस तरह खचाखच भीड़ लगी हुई है केशवपुर के गांधी मैदान में।